फ्रैंकलिन आया खेलेगा ये हर दिन। आया है दोस्तों के साथ, सुनो कहानी इससे तुम हर रोज नई बात। ये है फ्रैंकलिन आया आपके घर, ये है फ्रैंकलिन आया मेरे घर, ये है फ्रैंकलिन। मिस्टर फिक्स इट फ्रैंकलिन। फ्रैंकलिन 2 की टेबल जानता था और अपने जूते की लेस भी बांध सकता था। उसे टेप से फटा हुआ पन्ना जोड़ना आता है और अपने लिए नाश्ता बनाना भी। पर एक दिन फ्रैंकलिन को असली औजारों से कुछ ठीक करना था। ओह, इस बोल्ट पर पूरी जंग लग गई है। आपको यकीन है आपको मेरी कोई मदद नहीं चाहिए डैड? पूछने का शुक्रिया फ्रैंकलिन, पर इस काम के लिए सिर्फ एक ही रिपेयर टर्टल की जरूरत है। क्या तुम्हें कोई चीज ठीक करवानी है गोल्डी? हे, ये सही वक्त नहीं है। ओह नो। हे, अब मेरे पास भी कुछ ठीक करने को है गोल्डी। मैं इसे फिर से जोड़ नहीं पा रहा हूँ। गोल्डी, तुमने मुझे ये क्यों नहीं बताया कि इसे नहीं करना है? सब ठीक तो है ना फ्रैंकलिन? नहीं, सब बिखर गया है। तुमने अपनी घड़ी क्यों खोली? मैं इसे ठीक करना चाहता था डैड। हथौड़े से? मैं इसे तोड़ नहीं रहा था, मैं कील निकालने वाले हिस्से से घड़ी की सुइयों को निकाल रहा था। तो तुमने इससे कुछ सीखा? हाँ, मैंने सीखा कि मुझे कुछ भी ठीक करना नहीं आता पर है। तुमने अपनी पायरेट बुक को तो अच्छी तरह से टेप किया था। जानता हूँ मॉम, पर मुझे औजारों से कुछ ठीक करना है। वैसे शायद थोड़ी ट्रेनिंग से तुम मुझे घर के कुछ छोटे मोटे रिपेयरिंग के काम में मदद कर सकते हो। सच्ची? ये तो कमाल होगा। लेफ्टी लूसी राइटी टाइटी, याद है ना? ओह हाँ, मुझे इसे दूसरी तरफ घुमाना है। राइट, या फिर मैं कहूँ राइटी टाइटी। हे देखिए, मैंने कर दिया। ये अब टपक नहीं रहा है मॉम। बहुत अच्छे फ्रैंकलिन। हाँ, तुम एक असली मिस्टर फिक्स इट बनते जा रहे हो। सच्ची? थैंक्स। मैं अभी उस खराब वॉशिंग मशीन पर काम करने लग जाता हूँ। वो जरा रुको। क्या? फ्रैंकलिन, उस काम के लिए तुम्हारा अनुभव काफी नहीं है। क्या मुझे कल तक अनुभव मिल जाएगा? तुमने कुछ आसान चीजें तो सीख ली, शुरुआत तो अच्छी है। तुम्हारे पास करीब इतना अनुभव है, पर वॉशिंग मशीन ठीक करने के लिए इतना अनुभव होना चाहिए। ओह, क्या आप मुझे ठीक करने के लिए कुछ चीजें देंगी जो करीब इतनी लंबी हो? शायद शाम को हम कुछ और रिपेयर के काम साथ मिलकर ढूंढेंगे। इस वक्त मुझे वो घास काटनी है, वो इतनी लंबी हो गई है। हाय बेयर। ओह, हाय फ्रैंकलिन। तुम्हारी साइकिल को क्या हुआ? मैं स्नेल की मदद करने तालाब की ओर जा रहा था कि तभी इसका पहिया हिलने लगा। लगता है कि एक गूजी प्रॉब्लम है। नहीं, ये नहीं चाहिए। अरे मेरा पाला कहाँ है? तुम ये कहाँ से लाए फ्रैंकलिन? मेरे डैड से। वो कहते हैं मैं एक असली मिस्टर फिक्स इट हूँ। हाँ, मुझे ये पता नहीं था। वैसे ये अचानक ही नहीं हो गया।
पहले मुझे कुछ अनुभव लेना पड़ा बेयर। और तुम्हें ये सब ठीक करना आता है? ओह बिल्कुल, मैंने आज सुबह ही एक लूज पहिया ठीक किया है। हाँ। नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता। इन गोल वालों को पहले लगाना है। दरअसल शायद इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तुमने सुबह जो पहिया ठीक किया था वो ठीक बैठा था? बिल्कुल, चिंता मत करो बेयर, तुम मिस्टर फिक्सिट से बात कर रहे हो। ओह। उप्स, राइटी टाइटी। हाँ? हे फ्रैंकलिन, ये तो बिल्कुल ठीक हो गया। जानता हूँ, मैंने ठीक कर दिया। थैंक्स फ्रैंकलिन। कोई बात नहीं। क्या कर रहे हो स्नेल? ओह हाय फ्रैंकलिन, मैं अपने नए सैंडबॉक्स के लिए सैंड जमा कर रहा हूँ। दरअसल वो अभी सैंडबॉक्स बना नहीं है, अभी तो वो बस एक बॉक्स है। बेयर मुझे अपनी साइकिल के पीछे बांधकर ले जाएगा। सॉरी, मुझे यहाँ आने में थोड़ी देर लग गई स्नेल। मेरे पहिए में कुछ खराबी आ गई थी, पर फ्रैंकलिन ने उसे ठीक कर दिया। सच्ची? क्या तुम मेरी डंप ट्रक भी ठीक कर सकते हो? बिल्कुल, इससे क्या हुआ है? ये डंप नहीं कर रही। वो स्नेल! तुम ठीक हो ना? ओह हाँ, मैं ठीक हूँ, लगता तो है। मैं देखता हूँ कि फिर ये कभी नहीं हो। वाह, क्या ये असली औजार है? ये बिल्कुल असली हैं। ये मिस्टर फिक्सिट के हैं। टडा! हे, काम हो गया। इसकी स्प्रिंग काम नहीं कर रही थी स्नेल। ठीक ऐसा मैंने एक घड़ी में देखा था जिस पर मैं काम कर रहा था। फ्रैंकलिन, तुम तो चीजें ठीक करने के बारे में बहुत कुछ जानते हो। वो क्या है ना, मेरे पास काफी सारा अनुभव है, तकरीबन इतना सारा। वाह, ये तो काफी सारा है। मैं बस इस स्प्रिंग को और थोड़ा सा कस देता हूँ। अगर कभी तुम्हें भारी चीजें डंप करनी पड़ी तो। लो, हो गया स्नेल। अब ये ट्रक एक बड़ा पत्थर भी डंप कर पाएगा। ओह थैंक्स फ्रैंकलिन। तुम हमेशा ही ऐसा क्यों करते हो? तुम सीधी तरह खड़े रहोगे या नहीं? क्या तुम्हें अपने पेंटिंग स्टैंड से कुछ मुश्किल हो रही है बीवर? इसे ईजल कहते हैं और हाँ, मुझे इससे मुश्किल हो रही है। तुम्हारी किस्मत अच्छी है क्योंकि मिस्टर फिक्सिट आ गया है। मिस्टर कौन? मुझे सिवाय बेर और स्नेल के कोई और दिखाई नहीं दे रहा। मैं हूँ मिस्टर फिक्सिट। तुम चीजों को ठीक करने के बारे में क्या जानते हो? बहुत कुछ। इसने मेरी साइकिल ठीक की और इसने मेरी डंप ट्रक भी ठीक की। वैसे अगर तुम ये ईजल ठीक कर दो तो मैं तुम्हें मान जाऊंगी। एक्सक्यूज मी बीवर, मुझे काम करना है। ये तुम्हारे लिए थोड़ा उलझन भरा है ना मिस्टर फिक्सिट? मुझे पहले कोई ईजल ठीक करने में इतनी मुश्किल नहीं हुई, पर मैंने ठीक कर दिया। सच में? वाओ! थैंक्स फ्रैंकलिन। हमने कहा था ये कर देगा। ये मिस्टर फिक्सिट है। चलो, मेरा यहाँ काम तो हो गया। डैड के पास घर पर मेरे लिए कुछ रिपेयर के काम है। वो बात ये है ना कि उन्हें मदद चाहिए और मेरे पास बहुत सारा अनुभव है। बाद में मिलता हूँ। बाय फ्रैंकलिन। याहू! और तेज जाओ बेर। कभी नहीं। अगर तुम्हें तेज जाना है तो मुझसे आगे जाओ। हे, भैया हिल रहा है। हाय मॉम, हाय डैड। अब मैं कुछ बड़े काम करने के लिए तैयार हूँ। बढ़िया। गाजर छीलना कैसा रहेगा? मैं तुम्हें इस औजार का इस्तेमाल भी सिखा देता हूँ। डैड, मैं बड़े रिपेयर की बात कर रहा हूँ। अब मेरे पास बहुत बहुत सारा अनुभव है। ओह, वाकई? हाँ, मैंने सारी दोपहर चीजें ठीक की हैं। मैंने बेर की साइकिल का हिलता पहिया ठीक किया और स्नेल की डंप ट्रक भी, और मैंने बीवर का ईजल ठीक किया ताकि वो बिना दिक्कत खड़ा रह सके। लगता है तुम काफी बिजी रहे हो। सो तो है। आज सुबह मेरे पास इतना अनुभव था और अब मेरे पास है। ओह, मैं खुलता हूँ। हाय
फ्रैंकलिन। ये क्या हुआ? ये सब इसलिए शुरू हुआ क्योंकि तुमने बेर का पहिया सही तरह से नहीं लगाया। और इस सब का अंत हुआ ब्लू पेंट के डिब्बे में। ओह, सॉरी दोस्तों, मुझे लगा मुझे सब कुछ आता है। लगता है मैं गलत था। मैं मिस्टर फिक्सिट नहीं हूँ, मैं तो मिस्टर रैकेट हूँ। वैसे तुम जितना कर सकते थे तुमने किया। हाँ, और उससे ज्यादा कोई क्या कर सकता है? सिवाय शायद इसके कि अगली बार तुम ये सही तरह से करो। तुम्हारा मतलब तुम मुझे फिर से अपनी चीजें ठीक करने दोगे, जो हुआ उसके बाद भी? बिल्कुल, क्योंकि अब तुम जानते हो क्या नहीं करना है। तुम सही हो बेर। अनुभव लेने का मतलब है अपनी गलतियों से कुछ सीखना। और फिर से गलतियाँ ना हो वो भी सीखना। हाँ, इस तरह का एक झटका मेरे लिए काफी है। डैड, क्या आपके पास कुछ चीजें फिर ठीक करने का वक्त है? मेरे ख्याल से मैं वक्त निकाल सकता हूँ। गुड। क्या अब कोई इस चीज को मुझ पर से हटाएगा? लगता है जैसे मैं चलती फिरती सैंडविच हूँ। फ्रैंकलिन हैज द हिकअप्स। फ्रैंकलिन 2 की टेबल जानता था और अपने जूते की लेस भी बांध सकता था। उसे सॉकर खेलना पसंद है और उसे चेस में भी बड़ा मजा आता है। पर एक दिन फ्रैंकलिन इतना परेशान था कि गेम्स में मजा ही नहीं ले पा रहा था। मिस्टर आउल, कहो रैबिट। एक हॉर्स कितने स्क्वायर्स की चाल चल सकता है? हॉर्स को नाइट कहते हैं और वो एल शेप में 3 स्क्वायर्स चल सकता है। हाँ, इसमें तो बहुत सारी चालें याद रखनी पड़ती हैं। वो तो है, और बहुत सारे नाम भी याद रखने पड़ते हैं। मैं तो हमेशा ब्रूक्स और पॉन्स के बीच उलझ जाती हूँ। मेरे ख्याल से तुम्हारा मतलब रुक्स और पॉन्स है गूस। ओह हाँ, मेरा मतलब यही था। मुझे तो ये गेम थोड़ा मुश्किल भी लगता है। मुझे तो चेस खेलने में मजा आता है। मुझे ये सोचना पसंद है कि मैं कोच हूँ और ये मेरी टीम है। चलो पॉन, साथ काम करो, साथ काम करो। बिशप, वहाँ ऊपर जाओ और क्वीन को ब्लॉक करो। चलो जल्दी। एक्सक्यूज मी, मैं यहाँ कुछ सोच रही हूँ। Oops, sorry बीवर। नहीं, मिस्टर आउल, मेरे लिए कोई चाल नहीं बची। मैं कुछ भी कर लूं, फ्रैंकलिन मेरे किंग को पकड़ ही लेगा। तुम्हें इसका मतलब पता है? Checkmate। बहुत अच्छे फ्रैंकलिन। हाँ, शाबाश बच्चे। तुम क्लास में सबको हरा चुके हो फ्रैंकलिन। हाँ, अब तुम किसके साथ खेलने वाले हो? मुझे पता है, कौन है? ये सीडर ब्रुक स्कूल के चेस चैंपियन के साथ खेलेगा। सच्ची? हाँ, यहीं पर कल। फ्रैंकलिन जिंदाबाद। क्या बात है! मैं तो कल के चेस मैच के लिए बेचैन हूँ। तुम्हें प्रैक्टिस करनी होगी फ्रैंकलिन। सही कहा। सीडर ब्रुक का चैंपियन यकीनन बहुत अच्छा होगा। हाँ? वैसे फ्रैंकलिन को फिक्र करने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये बहुत बहुत अच्छा है। और कल ये उस सीडर ब्रुक के चैंपियन की छुट्टी करके सबको बताने वाला है कि हमारा स्कूल सबसे अच्छा है और हमारा गांव सबसे अच्छा है। सही कहा। फ्रैंकलिन सबको दिखा देगा। माफ करना। मुझे हिचकी ठीक करना आता है। मैं तुम्हें डरा देता हूँ। सांस रोक कर देखो। हाँ? हे, बात बन गई। थैंक्स नेल। कोई बात नहीं फ्रैंकलिन। बाय। बाय बाय। कल मिलते हैं। बाय बाय। क्या तुम मेरे घर चलकर प्रैक्टिस करने में मदद करोगे बेयर? ठीक है। ओह, फिर हिचकी शुरू हो गई। हाँ, मुझे लगता था ये चली गई है। मेरे पास एक आइडिया है। चलो जल्दी तुम्हारे घर जाकर पीनट बटर सैंडविच बनाते हैं। क्या इससे हिचकियाँ बंद हो जाती हैं? पता नहीं, मुझे तो भूख लगी है। चलो। रुको बेयर। तुम थोड़ा सा पानी क्यों नहीं पी लेते? मैंने पिया 2 बार।
ओह बेयर, तुम इससे अच्छी चाल नहीं चल सकते क्या? तुम्हारी इन हिचकियों की वजह से ध्यान लगाना मुश्किल है। ये गया तुम्हारा एक और पॉन। तुम्हें और ज्यादा कोशिश करनी होगी बेयर। तुम्हारा मतलब क्या है? मैं कोशिश कर रहा हूँ। मेरा मतलब है कि तुम्हें ऐसे खेलना होगा जैसे तुम दूसरे स्कूल के चैंपियन हो, ताकि मैं प्रैक्टिस कर सकूं। मैं दूसरे स्कूल का चैंपियन नहीं हूँ। ओह फ्रैंकलिन, हम चेस खेलते वक्त पहले कितने मजे करते थे। मैं घर जा रहा हूँ। रुको बेयर, मैं तुम्हें अपने नाइट्स और बिशप्स दे दूं तो? कोई जरूरत नहीं। अगर हम पंजा लड़ाए तो मजा आएगा। बेयर, बेयर। चलो, कम से कम वो हिचकियाँ तो बंद हुई। ओह नहीं, ओह यकीन नहीं होता, मैंने वो नहीं देखा। मैं क्या सोच रहा था? खुद पर इतना दबाव मत डालो फ्रैंकलिन, तुम अच्छा खेल रहे हो। अगर मैं अच्छा खेल रहा होता ग्रैनी, तो मुझे दिख जाता कि मेरा रुक फंस गया है। मैच कल है, प्रैक्टिस करने के लिए वक्त नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। देखो बेटा, तुम अच्छी तरह खेलोगे, मुझे पूरा विश्वास है। क्या तुम एक ब्रेक लेना चाहोगे? कुछ खाना चाहोगे? हो सकता है दूध का एक बड़ा ग्लास तुम्हारी हिचकी ठीक कर दे। आपको ऐसा लगता है? हे, मेरी हिचकियाँ फिर बंद हो गई ग्रैनी। उनका इस तरह शुरू होना और रुकना बहुत ही अजीब है। हाँ है तो। कमाल है। क्या बात? क्या तुम्हारी हिचकी फिर रुक गई? हाँ, ऐसा ही लगता है ग्रैनी। अजीब बात है। लगता है कि जब भी तुम चेक्स देखते हो, हिचकी शुरू हो जाती है। सच्ची? पर क्यों? क्योंकि वो तुम्हें चेस की याद दिलाते हैं। तुम इस चेस मैच को लेकर इतने परेशान हो कि इससे तुम्हें हिचकी आ रही है। वैसे मैं एक बात तो पक्का जानता हूँ, अब मुझे चेस खेलने में पहले जैसा मजा बिल्कुल नहीं आता। तुम्हें याद रखना होगा कि चेस एक गेम है फ्रैंकलिन। गेम्स मजे के लिए ही होते हैं। पर ये गेम खास है। अगर मैं नहीं जीता तो पूरी क्लास को शर्मिंदा कर दूंगा। ओह, तुम किसी को भी शर्मिंदा नहीं करोगे। वो तुम्हारे दोस्त है फ्रैंकलिन, वो तुम्हें हमेशा चाहेंगे। फ्रैंकलिन, अब मैं कौन से स्क्वायर में जाऊँ? मुझे नहीं पता। अगर मैं वहाँ पर जाऊँ तो क्या नाइट मुझे पकड़ लेगा? मुझे नहीं मालूम। हमें बताओ फ्रैंकलिन, हमें कहाँ जाना है? हम तुम पर निर्भर हैं। हाँ, पूरा गांव तुम पर निर्भर है। सॉरी, मैं कल नाराज हुआ फ्रैंकलिन। कोई बात नहीं बेयर, मैं भी अपने बर्ताव के लिए माफी चाहता हूँ। क्या तुम मैच को लेकर नर्वस हो? हाँ, थोड़ा सा। फिक्र मत करो, तुम ही जीतोगे। थैंक्स बेयर। हाय फ्रैंकलिन, तुम्हारा अपोनेंट अब तक नहीं आया। ना जाने वो कैसा होगा। या होगी, लड़की भी हो सकती है। खैर वो जो भी हो, फ्रैंकलिन उसकी छुट्टी ही कर देगा। हाँ, फ्रैंकलिन ही आज जीतेगा। तुम तैयार हो फ्रैंकलिन? हाँ, लगता तो है। देखो फ्रैंकलिन। ये कमाल है। बहुत अच्छे बच्चों। अरे बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। लो, फिर शुरू हो गई। तुम बाहर जाकर थोड़ा सा पानी क्यों नहीं पी लेते फ्रैंकलिन? मेहमान किसी भी वक्त आते होंगे। स्वागत है, आइए आइए। वो आ गए हैं। इतनी अच्छी जगह है। तुम ठीक तो हो ना? मेरे पेट में दर्द है। क्या तुमने कुछ उल्टा सीधा खा लिया था? नहीं, ये तब से है जब से टीचर ने मुझे बताया कि स्कूल के चैंपियन के खिलाफ मुझे चेस खेलना है। सच्ची?
हाँ, और मेरे सारे दोस्त मेरे जीतने की उम्मीद में हैं। अगर नहीं जीती तो मुझे अभी अभी पता चला कि मेरा ओपोनेंट दुनिया का बेस्ट खिलाड़ी है। दुनिया का बेस्ट खिलाड़ी? ये तुमसे किसने कहा? इस स्कूल के कुछ स्टूडेंट्स ने। वो भी ना, मैं दुनिया का बेस्ट खिलाड़ी नहीं हूँ। तुम फ्रैंकलिन हो? हाँ, और मैं वैसा नहीं हूँ जैसा तुम सोचती हो। मुझे बस चेस खेलना पसंद है, या यूँ कहूँ पसंद था, आज के गेम के बारे में परेशान रहने से पहले। मुझे भी चेस खेलना पसंद था, पर अब इससे पेट में दर्द होता है। और मुझे हिचकी आती रहती है। हिचकी? हाँ, किसी भी चेक वाली चीज देखकर हिचकी शुरू हो जाती है। मैंने तो अपने बेस्ट फ्रेंड को पागल ही कर दिया। अजीब बात है, लगता है इस गेम ने हम दोनों को नर्वस कर दिया है। चलो बाकी सबको भूलने की कोशिश करें और सिर्फ मजे के लिए खेलें। हाँ, यही करना सही होगा, ऐसा ही करेंगे। तुम्हारा पेट कैसा है? अब ठीक है। मार्मेट, तुम्हारे तैयार होते ही हम शुरू कर देंगे। थैंक्स मिस्टर वोल्वरीन, मैं खेलने को तैयार हूँ। और तुम फ्रैंकलिन? हाँ, मेरी भी हिचकी बंद हो गई है, इसलिए लगता है मैं भी तैयार हूँ। तो फिर चलो मजे करें।